कितना गंदा छिछी। देखो बाबू मेरा पेट फूल गया, गैस हो गई इसमें यार, पाद ही पाद आ रहे हैं। तो पाद आया तो मेरे मुंह पे पाद होगी क्या? आ, आ। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल गौरव मुस्कान प्रैंक। दोस्तों आज मुस्कान के साथ होने वाला है फाट प्रैंक, ठीक है? तो बड़े रहना, प्रैंक बहुत बढ़िया होने वाला है। कैमरा मैंने यहाँ पे छुपा दिया है, मुस्कान सो रही है, मैं दिखाता हूँ आपको। बड़ा हरामी हो बेटा। क्या हो गया? सो जाता हूँ और ना यार। सो जाना बस, सो जा। बाद आ रहा आज बहुत ज्यादा। मूली को मोमोसा पत्ता गोभी क्यों डाली यार? पेट अजीब सा हो गया। फूल गया है पेट। सो जा सो जा सो जा।
छी छी। और देखो बाबू मेरा पेट फूल गया, गैस हो गई इसमें यार, पाद ही पाद आ रहे हैं। तो पाद आया तो मेरे मुंह पे पाद होगी क्या? आ, आ। सोने को नहीं दे रहे हो, पागल हो गए हो क्या? तूने तो बोला आ आ कर रहे हो बदतमीज। ना मेरे मुंह पे पाद दे हो, तमीज नहीं है। यहाँ बच्चे को सो रखे हो। सॉरी। मेरे मुंह के अंदर पाद दो ना, तो पादो आ। ये गुस्सा मत करो, नींद आ रखी है अच्छी अभी वाली। नहीं आया, जब आएगा तो अपने आप आएगा। मुझे उड़ा दे रहे हो तो अच्छी अच्छी। पति का बात नहीं सुन सकती है? नहीं। तुम सोओगे मेरा पाद? परफ्यूम है, परफ्यूम बोतलों में रख के धर ले। मुझे नींद लगी, सोन दो। सुन जा। अपनी आंची बाज जो बताऊंगी नहीं तो क्या यूज हो जाएगी तो नाली में फेंक दूंगा, फिर ज्यादा मत बोला। नाली में फेंक दूंगा, चलेगा? शाबाश। ना गपदा सा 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 गपदा पदा पदा। No. क्या है? किस क्यों पागल हो फिर? वो खिड़की से थूक दे, हाँ पागल हो गए हो क्या? खिड़की से थूक लो। पकड़ ली है? अरे खिड़की से थूक लो यार, पाद आ रही है। एक काम करो, खिड़की खोल दो, खिड़की से अपने आप निकल जाएगा पाद। इतने बंदे कमरा है। यहाँ से चलो। इंसान अच्छा बड़ा सो रखा है, 5 दिन पड़ेगा। Oh no! तू क्या है? पागल हो गया क्या? इंसान यहाँ सो रखा है, पागल में फुस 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 फुस। मैंने बोला मुझे चले गए तुमसे। उसके चक्कर में गैस हो गई, मैदा वैसा खिला खिला के। मैंने बोला तुमसे जबरदस्ती तुम्हारे मुंह में फुसाया, मैं तुम्हारे मुंह में पाद दूं क्या? ये पेट भी ऐसा हो गया ये तुम्हारे मुंह में मैं पाद दूं? हाँ। मैं पाद दूं? हाँ। आ करो। आ पाद रही है, ऐसे तू पतोड़ी बन रही है। तुम यहाँ पर थोड़ी बन रहे हो, इसी देर से पाद में छिची कितनी गंदी बात फैला रखी तेरे पे। तमीज नहीं, एक पैसे की भी। अगरबत्ती जला दूं? वही धूपबत्ती में जला दूंगी फिर। ठीक है, सो जाओ। इंसान है पाद रहा है, पता नहीं जानवर है क्या? ये तो टट्टी है। अरे आज भी हूँ, पेट फूल गया है अब ये मेरा। आंची बाहर जाके पादो, फिर जाओ। अब नहीं आंची बास। ठीक है, नहीं आएगी। सो जाओ। अब नींद उड़ा दी है। आजा। नींद आ रही है। डों डों डों। तू कंबल ओढ़ के सोफे में ऐसे सोता हूँ, हाँ? ठीक है, तब नहीं आएगी। अरे तब नहीं आएगी ना, बस ओढ़ के सो जा। ठीक है, एक काम करता हूँ, मैं बाहर बाहर सो जाता हूँ ना। ठीक है, अब सो जाओ। हाँ, अब ठीक है। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Oh no!
अब सही है निकल। अरे यार बाबू फाट प्रैंक कर रहा था, पादने वाला प्रैंक। मारना मत, अब हो गया यार। सॉरी, अब नहीं करूंगा, माफ कर दो। ये क्या है? सुमो ना परफ्यूम। रुको एक सेकेंड। टाइम में परफ्यूम भी गाने कहाँ रखते हैं? परफ्यूम ही नहीं मिल रहा। अरे घर में बात हो गई, परफ्यूम ही गायब कर दिया हमने। कहाँ रखा रे? हाँ कोने में तो रखा नहीं, खोलो हमारी। कहाँ पे? नीचे? अच्छा ये निकल जाओ यहाँ से, थप्पड़ लगा दूंगी। ठीक है, बदतमीज आदमी। सोए इंसान को ऐसे परेशान कर रहे हो। सॉरी, इसका इलाज है मेरे पास, पाद की बात भगाने का यंत्र। तू तो गया बेटे। निकल जाओ यहाँ से। अरे आप लोगों को पाद पर नहीं करता, कितनी कड़ कड़ के पेट से निकाला मैंने, पता है? ऐसे दबा दबा के ऐसे। सॉरी, एक पाद और निकल गया, एक सेकंड, गलती हो गई। बदतमीज आदमी। अब तो अपने आप पाद निकल रहा है। अब तुम सो किसी, तुम्हारे मुंह के अंदर ना पादा मैंने। Oh no! मुंह के अंदर पा दूंगी, देखना। भगवान, अब तो बचना पड़ेगा गाइस, गलत प्रैंक हो गया। कपड़े अपना सब हटाना पड़ेगा इसमें से। गाइस, मुस्कान को देखिए, सोए इंसान के साथ ऐसे कर रहे हो, बदतमीज आदमी। कैसे लगी पाद की? ऐसे बताऊंगी फिर तुम्हें पाद की बात कैसे लगी। मेरा भी नंबर आएगा, रुको आंख मैं भी देखो। तुम्हारे पाद में भी बताऊंगी। सोई हूँ ना मैं, तुम्हारा ज्यादा चस्का चाट रखा तुम्हारे पाद पाद। ये पाद क्या होता फिर बताती हूँ मैं तुमको, रुको। तो गाइस, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा यार सपोर्ट करना, ठीक है? वीडियो क्या, हमको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। इतना रिस्क लेके मैंने मुस्कान के मुंह पे पादा। इतनी खुशी मुझे आज तक। ठीक है, पाद प्रैंक बनाया, वो एकदम माइंड में डिसीजन हुआ तो मैंने सोचा यही बनाते हैं। और अभी मैडम जी बहुत ज़्यादा गुस्से में है। मैडम जी कुछ कहना चाहोगे? नहीं, इसका पार्ट 2 आएगा। मेरी खराब कर दे तुमने, निकल जाओ यहाँ से। मंजुलिका, भागो भाई।